त्याग दो अपने बीते हुए कल को, वरना उसका प्रभाव आने वाले कल को बुरा कर देगा। बीते लम्हों की जंजीरों में खुद को मत बांधो। वो समय था जो गुजर गया, लौट कर नहीं आएगा। हर दर्द को सीने में दबाकर जीना जरूरी नहीं। कभी कभी छोड़ देना ही सबसे बड़ा साहस होता है। जो चला गया वो किस्मत का हिस्सा था। जो आने वाला है वो तुम्हारे विश्वास पर टिका है। कल की गलतियों को बोझ मत बनाओ, उन्हें सबक बनाकर आगे बढ़ते जाओ।